हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। तो हम जा रहे हैं एक राइड पे, जो कि आपने टाइटल में देख लिया होगा हम कहाँ जा रहे हैं। और अभी इसीलिए वॉइस ओवर दे रहा हूँ क्योंकि हम बहुत लेट हो गए थे निकलने के लिए, ऑलमोस्ट 1 घंटा। तो इसीलिए बहुत कॉल आ रहे थे, तो वीडियो कुछ स्टार्टिंग से शूट ही नहीं किया, इसीलिए फिर ऐसी फुटेज में वॉइस ओवर दे रहे हैं। और अभी हम बैठे हैं देविक भाई के घर पे। इरशाद इरशाद और थैंक यू देविक भाई जो कि हमने उन्होंने काफ़ी अच्छी एडिटिंग करके दी है 360 की, इंस्टा 360 की। तो वो आप आगे इंजॉय करिए। और जस्ट कर्जन स्टॉप लिया था थोड़ा नाश्ता करने के लिए, तो चाय और नाश्ता हो गया। अभी निकलते हैं दूसरा स्टॉप शायद हालोल के आसपास। I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. नेक्स्ट स्टॉप व्यू काफ़ी अच्छा है। Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard. गुजरात से आगे और सब बाइक दूर है। Oh no, that is what they all say when they see me pouring some wine. Oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it. See what I see in it, I'm typical. Messing around with it, mix it up, go with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your fly. Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They've never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken up and how sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy for you to let off the rules, cause there's so much fun. Pretty loving the feeling, touch me when you're with it, that's what you see in my typical. Listen around with it, mix it up, go with it, flow with it, please let it go. Oh no, think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. Well, bittersweet melody
कडाना डैम पहुंच गए हैं और वहां जाने की परमिशन नहीं है आज। ये कलेक्टर साहब आए हैं यहाँ के, तो हम जब वहाँ से ज़्यादा थोड़ी ऊपर जगह पे आ गए हैं जहाँ से अच्छा व्यू मिले हमें। और इधर यहाँ एक मंदिर भी है और बस अभी यहाँ से निकल रहे हैं। ये मंदिर और काफ़ी मशक्क़त के बाद फाइनली गुजराती खाना मिल गया मैं और ये भाई को, क्योंकि हम दोनों ही वेज है। हाँ ये वेज है। तो अभी बात करते हैं फिर। Does it feel to breathe while you're there? They never seen you out of your head. Got to the bone, it's broken up. Now come alive with me and quit the jealousy. I know you're bored, I know it's boring me. Now come alive, baby, get out the grave with me. I know you're bored. होटल से सीधे इधर आ गए हैं। दो रास्ते पड़ते, एक वहाँ ऊपर जाता दिखाता हूँ, जो वहाँ रास्ता है वहाँ जाता और दूसरा यहाँ नीचे आता। तो पहले नीचे आए देखने के लिए और व्यू मतलब पहुँचते। काफ़ी प्रॉब्लम हुई आने में क्योंकि दो रोड थे, दोनों नहीं चालू थे, तो अंदर के रास्ते से आना हुआ। और मेन मंदिर है और पीछे भी बहुत सारे अलग अलग महादेव के शिवलिंग है, अलग अलग मंदिर है। तो काफ़ी अच्छी जगह है, बहुत ही सुकून है। बच्चे थे इसलिए शांति नहीं है, लेकिन सुकून है काफ़ी। वहाँ दूसरा मंदिर है। दूसरा मंदिर है इधर। काफ़ी ऊपर आ गए हैं महादेव के मंदिर और व्यू देखिए, और मतलब बहुत ही मस्त है। हाँ हाँ बाइक वाला तो ना पैसा लाके और गाइस फाइनली मेरे
मामा के वहाँ आए हैं, तो प्लान में थोड़ा चेंज हुआ था इसलिए। और मैं और हार्दिक भाई अकेले, दूसरे भाई सब निकल गए हैं, वो सीधे भरूच जाएंगे, हम इधर से होके जाएंगे भरूच। और मतलब इधर शांति शांति है। और ये पूरा मतलब घर बहुत ही अच्छा है। और दोस्तों मामा के गांव से निकल के सीधे आए हैं सर्वोत्तम नॉन स्टॉप। काफ़ी मतलब 100 से ऊपर नॉन स्टॉप आए हैं मैं और हार्दिक भाई। और पीछे गाना चल रहा है, सॉरी, लेकिन बाइक मतलब हिमालय तो हिमालय है, एक नंबर बाइक, मतलब यार पूरे पैसे वसूल। और मतलब पीछे की थोड़ी प्रॉब्लम है, सीट की थोड़ी, मतलब क्या है, अगर पैनियर हो मतलब टॉप बॉक्स हो तो मतलब पीछे का भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और आगे की तो मतलब नॉन स्टॉप बॉम्बे भी चले जाए आप उस बाइक के लिए थकेंगे ही नहीं। और अभी मैं ही ड्राइव कर रहा था, चला रहा था। और आगे अब तो पता नहीं, लेकिन इधर चाय बाय पियेंगे फिर जाएंगे घर पे। और पूरे 500 कंप्लीट, एक भी ऊपर नहीं। और पूरे 500 किलोमीटर आज हो गए हैं कंप्लीट, मतलब एक ऊपर नहीं एक नीचे नहीं। और घर पहुंच गए हैं हार्दिक भाई के घर पे। और मतलब मज़ा आ गई राइड में। तो कैसा लगा वीडियो बताना कमेंट करके, और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।